તો એ પણ બધાને સગા સ્નેહીઓને આ કાર્યક્રમ બતાવવા માટે લાભ આપવા માટે વિનંતી છે યશવી પરેશભાઈ તોગડિયા જાનવી અમિતભાઈ ખાનિયા હેમાંગી વિજયભાઈ પિત્રોડા હરીના વિપુલભાઈ ભંડેરી ક્રિષ્ના સંજયભાઈ વ્યાસ પ્રિયાંશી ભાવેશભાઈ સાકરિયા ગુંજન ઇતિહાસભાઈ સોલંકી પ્રજાપતિ આ બધી દીકરીઓ સેટેલાઈટ સ્કૂલ गणेश चतुर्थी क्यों मनाई जाती है क्या है इसके पीछे की कहानी तो चलिए जानते हैं एक गणेश चतुर्थी इसलिए मनाई जाती है क्योंकि पौराणिक कथाओं के अनुसार इस दिन माता पार्वती के पुत्र गणेश जी का जन्म हुआ था दो गणेश चतुर्थी का त्योहार भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है विघ्न हरता सहस्र भक्त जन का तू एक करता धरता द्वेष मुक्त मन वो तू जिसमें वास करता इसीलिए तो सबसे पहले बोले विघ्न हरता हे बप्पा विघ्न हरता लगते तेरा है माथे पे जिसके भी निखरता कर्म की कसौटी पे है खरा उतरता इसीलिए तो सबसे पहले बोले बप्पा मोर अनुसार वेद जी भगवान गणेश को कथा सुनाते थे और बप्पा उसे लिखते थे कथा सुनाते समय वेद जी ने अपने नेत्र बंद कर लिए थे और 10 दिनों तक वे कथा सुनाते गए और बप्पा उसे लिखते गए उसी लेख को आज महाभारत के नाम से जाना जाता है लेकिन जब दस दिन बाद वेद जी ने अपने नेत्र खोले तो देखा कि गणपति जी के शरीर का तापमान बहुत ज्यादा बढ़ गया था फिर वेद जी ने गणेश जी के शरीर को ठंडा करने के लिए जल में डुबो दिया तभी से ये परंपरा बन गई कि दसवें दिन गणेश जी को ठंडा करने के लिए जल में उनका विसर्जन किया जाएगा hey, को फिर से अगले बरस आना है आना ही होगा देखेंगी तेरी राहें प्यासी प्यासी निकाह तो मान ले तू मान भी ले कहना मेरा लौट के तुझको आना है सुन ले कहता की पाना है जब तेरा दर्शन पाएंगे चैन तब हमको पाना है मैं तो नहीं इंसानों में बिकता हूँ मैं, तो मैं तो नहीं हूँ इंसानों में बिकता हूँ मैं तो इन दुकानों में दुनिया बनाई मैंने हाथों से मिट्टी से नहीं जज्बातों से হু ঢুণ তামি নিশান হ্যাঁ কাহ के अगले दिन का हाल कहीं पर बप्पा को जेसीबी से खींचा जा रहा है तो कहीं पर बप्पा कचरे के ढेर में पड़े हैं मतलब आप एक बार सोच कर देखिए की जिस बप्पा को हम इतनी श्रद्धा और प्यार से अपने घर लेकर आते हैं उनकी विदाई के बाद उनका ऐसा हाल होता है और आप सब निवेदन है की अब ऐसी गणपति बप्पा का विसर्जन करते समय ऐसी गलती भूल कर भी ना करे और उन्हें अच्छे ऐसी विसर्जन करे ताकि उनका ऐसा हाल न हो સેટેલાઇટ સ્કૂલની દીકરીઓ ખૂબ ઉમદા પરફોર્મન્સ એમનું રજૂ કર્યું હું બોલીશ નહીં પણ હા થેન્ક યુ બધાનો આભાર ખૂબ ખૂબ વિશાલભાઈ હિરાણીનો સંચાલક છે એમને અને શિક્ષકભાઈ બહેનો જે હોય એમને પર વધારવા વિનંતી છે હું વિનંતી કરીશ શેર ભાજપના ઉપાધ્યક્ષ બને રમેશભાઈ પરમાર અને પરિમલભાઈ પરડવાને કે આપના ઉપર એમના પ્રમાણપત્ર વિતરણ પદારખોના નોબેલ સ્કૂલના વિદ્યાર્થીઓ આગળ આવી જશો જેમના સંચાલક છે રામભાઈ કરૈયા દેશભક્તિ ગીત છે Jay, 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 cara. আবার मतदार নবল স্কুল না শিক্ষার্থীদের স্টেজে উপর পড়াশে